दोस्तों ये लड़की पानी को ले जा रही होती है, तभी इसका सारा पानी गिरने लगता है। तभी ये लड़का इसे देख तुरंत मना कर देता है और जल्दी से भाग कर आता है और उसे एक वीडियो दिखाने लगता है जिसमें दिखाया जा रहा होता है कि अगर हम गिलास को इस कागज से पैक कर दे तो एक भी पानी बाहर नहीं गिरता है। तो मेरे तरह ही इन्हें भी इस वायरल वीडियो पर जरा सा भी भरोसा नहीं होता। तो इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए ये फटाफट इस कागज को इस गिलास में लगाने लगते हैं। पर क्या सच में वीडियो में दिखाए अनुसार होगा? पर उसे देखने से पहले आप हिंदू और मुस्लिम में से सबसे ज्यादा किसको पसंद करते हो? मुस्लिम को पसंद करने वाले वीडियो को एक लाइक करेंगे और हिंदू को पसंद करने वाले चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिखेंगे। अरे ये तो सच में